हेलो गाइस, तो अभी मेरी मम्मी आई है और ये देखो कुछ चेक करेंगे फ्रिज में। ये सबके घर में होता है लगभग आते हैं फिर चले जाते हैं। इससे पहले एक बार भी आ चुके हैं, फिर मैंने सोचा चलो इसका इनका वीडियो ही बना लेती हूँ। अब ये गई और अब ये दोबारा आई हैं। ये देखो मैंने कही थी ना आपसे, अब ये अपनी चेक वगैरह करेंगी, सूंघेंगी कुछ चीज़ों को। और अब ये पानी पी लिया है और अब ये चेक करके और चली जाएंगी। और अब ये दोबारा से आएंगे मेरे हिसाब से। हाँ देखा, आ गई ना दोबारा। और ये इससे पहले भी एक बार कर चुके हैं, फिर मैंने सोचा चले बना ही लेती हूँ वीडियो। ऐसा सबके घर में ही होता है।